टीटागढ़ रेल के कोर फंडामेंटल्स पर। पहला है पीई रेशियो। पीई रेशियो अभी 58 है, जो कि हाई है। इसका मतलब है कि इन्वेस्टर्स को फ्यूचर अर्निंग्स ग्रोथ काफी प्रॉमिसिंग लग रहा है। यह स्टॉक काफी प्रीमियम वैल्यूएशन पर ट्रेड हो रहा है, जो लॉन्ग टर्म बुलिश सिग्नल दे सकता है, लेकिन शॉर्ट टर्म में करेक्शन का पॉसिबिलिटी भी रह सकता है। दूसरा है डेट टू इक्विटी रेशियो। टीटागढ़ रेल का डेट टू इक्विटी रेशियो सिर्फ 0.03 है, जो उनकी फाइनेंशियल स्ट्रेंथ और स्टेबिलिटी को दिखाता है। इसका मतलब है कि कंपनी के पास काफी कम डेट है, जो एक फायदेमंद साइन है इन्वेस्टर्स के लिए। एक अच्छा इंडिकेटर यह है कि कंपनी के पास अभी भी कैश सरप्लस है, जो लिक्विडिटी के लिए पॉजिटिव है।